पुणे आणि जळगाव वन विभागाची मोठी कारवाई लाखो रुपयांची वाघाचे कातड्याची तस्करी करणारी टोळी पकडली जळगाव वनपरिक्षेत्रातील नशिराबाद टोलनाक्यावरील पुणे व जळगाव वन अधिकारी यांना मिळालेल्या गुप्त माहितीनुसार वन विभागाच्या पशु क्रमांक एक मधील सिन्हाच्या किंवा वाघाच्या कातड्याचा व्यापार करणाऱ्या सहा आरोपींना अटक करण्यात आली आहे अटकेतील व्यक्ती दोन महिला आणि चार पुरुष आहेत जे महाराष्ट्र आणि मध्य प्रदेशचे रहिवासी आहेत ही वाघिणीची कातडी दोन ते तीन महिन्यांपूर्वीची असून त्याची कोट्यवधी रुपयांची उलाढाल होत असल्याचे सांगण्यात येत आहे त्याची किंमत वनविभागाचे अधिकारी ठेवण्यात आली आहे हे मिश्रित लेदर चाचणीसाठी हैदराबादला पाठवण्यात येणार असल्याचे वन विभागाच्या अधिकाऱ्याने सांगितले आहे वन अधिकाऱ्याच्या म्हणण्यानुसार हे देखील मोठे रॅकेट असू शकते आणि यामध्ये आणखी अनेकांना अटक होण्याची शक्यता आहे हे कातडे कोणाला विकणार होते

से अक्टूस को उनका कस्टडी में लिया है तो उन्होंने चेकिंग में पता चला उनके पास एक टाइगर का स्किन था कुल्ली तो ग्राउंड अड्डी टाइगर का स्किन था तो वो इंफॉर्मेशन हमें उन्होंने शेयर किया है। फिर हमारा बंगा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट उनका साथ कोऑर्डिनेट करके हमने इन्वेस्टिगेशन चालू किया इन्वेस्टिगेशन में पता चला टोटल छः आरोपी हमारे कस्टडी में था छः से दो महिला है और फोर जेंट उसमें से चार लोग यहाँ मुक्त नगर यहाँ पे मुक्त नगर में एक गांव को बॉर्डर मध्य प्रदेश महाराष्ट्र बॉर्डर का बिलोंग करते है वो लोग और एक अहमदनगर और दूसरा दूसरा आदमी आरोपी बिलोंग करता भोपाल सो तो जब उनका इन्वेस्टिगेशन किए थे हमें पता चला वो शिकारी लगभग दो तीन महीने पहले हुआ करते समर टाइम में हुआ करते सो तो पहले इन्वेस्टिगेशन में जो हमें पता चला वो समर मंथ में हुआ इसमें मध्य प्रदेश बॉर्डर पर फिर हमें उनको अरेस्ट किया छः लोगों को अरेस्ट किया अभी आ, तो हमारा फॉरेस्ट कस्टडी नहीं है वो तो। लोग तो आगे हमें ये इन्वेस्टिगेशन में पता चलेगा वो स्किन टाइगर स्किन जो हमने पकड़ा कस्टम्स डिपार्टमेंट का साथ वो किसको भेजने वाला था और कहाँ से उन्होंने शिकारी करके उसको लेके आया ये हमारा इन्वेस्टिगेशन में पता चलेगा और साथ साथ में जो टाइगर स्किन हमें मिला उसका ऑथेंटिसिटी वो सच में टाइगर स्किन है क्या वो चेक करने के लिए हम हैदराबाद में सेले मॉलिकर बायोलॉजी लैब है उसको भेजना पड़ेगा और इसका इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर हमारा असिटेंट कंसरवेटर ऑफ फॉरेस्ट उमेश उमेशदार है वो आगे इसको इन्वेस्टिगेशन करेगा हम वहाँ और महाराष्ट्र फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इसमें साथ में कोऑर्डिनेट करके कर रहे हैं हाँ। नहीं मतलब ऐसा अभी तक वो ओपन केस है इन्वेस्टिगेशन चालू अभी तक ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं पता है। और टोटल छह लोग है इसमें दो महिला है और चार लोग जाए तो उनका एक हिस्ट्री है उनका जो मेन है उनका तो इसकी पहले फॉरेस्ट ऑफेंस हिस्ट्री है करके इनिशियल रिपोर्ट में पता चला लेकिन उसका डिटेल इन्वेस्टिगेशन होने के बाद ही पता चलेगा बाकी इन्वॉल्वमेंट क्या था कि तस्करी में उनका इन्वॉल्वमेंट था, था इसकी पहले तो ज्यादा डिटेल्स इन्वेस्टिगेशन होने के बाद पता चलेगा एक पूछा वाला हाँ वो तो नॉर्मली तो आ, मार्केट वैल्यू तो हमें पता नहीं हम डिस्कोस भी नहीं करते रीज़न ये होता रीज़न ये होता है यूजली जब स्किन का वैल्यू हमें पब्लिक को डिस्कोस किया तो वो तो एक मोटिवेशन होता है सो तो बहुत सारा गाइडलाइंस है नॉर्म्स भी है तो कभी महंगाई